नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू रमेश आप सबका स्वागत करता हूं श्री लक्ष्मी बाइक्स स्कूटर्स वर्कशॉप में। ये आज गाड़ी आई है ड्यूट, और इस गाड़ी आई नहीं है, इस गाड़ी को हम लोग लेके आए हैं साकेत नगर से, और वो भी ढकेल के। इसके अंदर में कुछ स्टार्टिंग प्रॉब्लम है और जनरल सर्विस के लिए ड्यू था, तो जनरल सर्विस भी करना है। और ये स्टार्टिंग प्रॉब्लम क्यों हो रही है इसको हम लोग डायग्नोज करके ठीक करेंगे। फिर देखते हैं इस केस के अंदर में क्या बनता है, फिर आपसे मिलते हैं। हाँ दोस्तों, जैसा कि अभी हमने आप लोगों से बताया था कि जो ये केस जो आया है ड्यूट गाड़ी का, तो इसका हमारे विष्णु जी ने डायग्नोसिस किए हैं अभी, और डायग्नोसिस करने के बाद इनको कुछ समझ में आ रही है और ये क्या प्रॉब्लम हो रही है तो ये खुद ही बताएंगे इस ड्यूट गाड़ी के बारे में। हाँ विष्णु जी, आप लाइव हैं। इस स्कूटी में ये प्रॉब्लम हो रहा है कि स्टार्टिंग ट्रबल, तो पहली बार स्टार्टिंग ट्रबल था, तो इसको डायग्नोसिस कर रहा था मैं, तो मुझे लगा कहीं ना कहीं ये कंप्रेसर प्रॉब्लम है, इसलिए शायद ये स्टार्ट नहीं हो रहा। तो मैंने इसका टाइमिंग वगैरह सारा कुछ मिलाया, तो फिर भी स्टार्ट नहीं हो रही। तो सबसे बड़ी समस्या इसमें क्या हो रहा है कि इसका किक बार बार जो है जाम हो जा रहा है। किक जो है बार बार इसका जाम हो जा रहा है। सेल्फ ले रहे तो क्रैंक 2-3 सेल्फ क्रैंक घूमता है, लेकिन उसके बाद घूमना बंद कर देता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो अब मैंने ये प्लग को खोला, देखिए प्लग मैंने खोला है, और अभी देखिए मैं किक मारूंगा तो क्योंकि अभी कंप्रेसर इसका लूज हो गया तो किक प्रॉपर चलेगा अभी। लेकिन जैसे ही मैं प्लग को डालूंगा, देखिएगा समस्या यहाँ पर, असली समस्या यहाँ पर। जैसे ही मैं इस प्लग को भी डाल रहा हूँ, क्योंकि मैंने खोला था तभी, जैसे ही मैं प्लग को डालता हूँ, एक मिनट। जैसे ही मैंने प्लग को डाल दिया है, अब देखते हैं, अब इसमें किक मारते हैं तो देखिएगा यहाँ पर ये किक 1 2 3, देखिए ये जाम हो गया। ठीक है, तो असली समस्या यही है कि प्लग डालते ही ये समस्या, कंप्रेसर जब ये बना रहा है तो 2-3 बार घूम रहा है, किक मारने सेल्फ मारने पर भी क्रैंक से घूम रहा है और जाम हो जा रहा है। तो मेन कारण यही है, इसमें समस्या यही है कि जब भी हम कोई भी गाड़ी में, कोई बाइक हो या स्कूटी हो, हम लोग जब भी सेल्फ लेते हैं तो सबसे पहला पावर आपका क्रैंक में जाता है। क्रैंक कनेक्टिंग रॉड को घुमाता है और उसमें पिस्टन जो लगे होते हैं मूवमेंट करते हैं। किक मारिए सेल्फ करिए, वही प्रोसेस होता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि इसके क्रैंक में प्रॉब्लम है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसका हेड को देख लेंगे, कहीं हो सकता है कि इसका भाल बेंड हो। उसके बाद खोलेंगे और आगे और इसका क्रैंक को भी चेक करेंगे, तो फिर दिखाएंगे आपको। फिर स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आपसे पहले बताया था, ड्यूट को हम लोग इंजन में क्या प्रॉब्लम आ गई थी उसको देख रहे थे, और खोलने के बाद पूरा हम लोग डिसमेंटल कर दिए। डिसमेंटल करने के बाद देखिए क्या प्रॉब्लम है, बताएंगे श्री विष्णु जी। हाँ विष्णु जी बताएं। जैसे इसमें प्रॉब्लम था कि पहला तो स्टार्टिंग नहीं हो रहा था, और दूसरा था कि बार बार किक इसका जाम हो जा रहा था। तो मेन प्रॉब्लम था ये कि इसका जो ऑयल पंप था ये ख़राब हो चुका था, और पूरे इंजन में यही ऑयल चढ़ाता है, और ऑयल नहीं चढ़ने के कारण सबसे पहले इसने इस वाल्व को मारा है, और ये तो बेंड हो चुका है, जिसके कारण कंप्रेसर भी लीक कर रहा था और स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी। और ये जो क्रैंक है, क्रैंक में के कनेक्टिंग में एक बेरिंग लगा हुआ रहता है, ये भी मोबिल नहीं चढ़ने की वजह से ये भी काफ़ी ढग हो गया, ख़राब हो गया। इसीलिए किक मारने पर जब ये खेलता है ऐसे, जो कंप्रेसर में गाड़ी रहती थी, तो इसको खिला नहीं पाता था, ये अटक जाता था। तो हम लोग भी क्या करेंगे,
ये भाल्व का काम कराएंगे, क्रैंक का काम कराएंगे। और ये जो ब्लॉक पिस्टन है, ये मैंने चेक किया है, काफ़ी अभी गुड कंडीशन में है, क्योंकि ये गाड़ी कल ही बंद हुई थी। चलते चलते तो कस्टमर ने ज़्यादा इसमें लोड नहीं दिया है, तो ये अभी बेस्ट कंडीशन में। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें इसको बढ़िया से पेट्रोल से धो के इसी को हम लोग लगाएंगे। तो फिर अभी हम लोग वही 2 काम कराएंगे और इंजन को बनाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं। चलिए फिर दोस्तों, वेल्व का काम करके फिर हम लोग आपसे मिलते हैं। आप देख रहे हैं डुएट इसको बस इंजन में बहुत सी बातें कर रहे हैं, आप देख रहे हैं अभी फिलहाल पिस्टन का चाबी को लॉक किया है, ठीक है। इसको सिलेंडर करना है और सिलेंडर करने के बाद किया ये फिर आता है तो इग्नाइट होता है, इग्नाइट से ब्लास्ट होता है अप एंड डाउन होता है, जिससे हमको सब मशीन कन्वर्ट किया है। अच्छा अच्छा ये चेंज क्या होता है ये होता है देखिए अपन ये मोमेंट पास करते हैं अच्छा ओके सब ओके जी बस इसका करते हैं ना क्या ये तो मसाला को ओके सर। इसको दबा देते हैं ना ये जो है और ये काम करते हैं अंदर से अंदर नहीं क्या क्या बोला अंदर पूरे अंदर बस
ये देखो, ये मैग्नेट है, और ये आपका पॉइंट है। तो जैसे इनके साथ ये कॉन्टैक्ट करता है, इसका करंट होता है और इस मोबाइल के तरह से यहाँ से आपको स्टार्टिंग का चार्जिंग का काम करना है। बढ़िया, बस एक छोटा सा नहीं है। अच्छा लोग इसको नजर चलते हैं। दोस्तों ये पेट्रोल वाश भी है, क्या आपने सोचा है कि पेट्रोल वाश किया जाता है और पेट्रोल वाश कैसे किया है, पानी की वाश नहीं हो सकती है। दोस्तों ये अपना ड्यूट गाड़ी है जिसका कल हम लोग बात कर रहे थे, जिसमें कि स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ गई थी और क्या क्या प्रॉब्लम था इसके बारे में डिटेल श्री विष्णु जी बताएंगे। हम लोग इसको अभी फाइनल कर दिए हैं। तो हाँ विष्णु जी, ये गाड़ी में प्रॉब्लम था यही कि जैसे आपको बताए थे इस गाड़ी में कि किक जाम हो रहा था बार बार और स्टार्टिंग का प्रॉब्लम था। तो जैसे इसमें हमने दिखाया था इंजन खोल के भी कि क्या प्रॉब्लम है। तो इसमें जो प्रॉब्लम था क्रैंक का था और valve का था, क्योंकि क्रैंक का जो बेरिंग होता है अंदर का कनेक्टिंग रॉड का वो ख़राब हो गया था और valve भी बेंड हो गया था। और जैसे कि हमने आपको दिखाया भी था कि कैसे किक जाम हो रहा था और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो हमने इसका सारा डायग्नोसिस करके जो प्रॉब्लम निकला था क्रैंक का और वाल्व का दोनों काम हमने लेथ से करवा लिया है और इंजन को अभी हम लोगों ने उसको कंप्लीट कर लिया। अब देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है नहीं। चलिए चाबी ऑन करते हैं। देखिए चाबी ऑन हो गया है। अब इसको स्टार्ट करते हैं। किक सही करते हैं क्योंकि किक में ही हम लोग को डाउट था जाम हो रही थी। चलिए देखते हैं। देखिए किक भी फ्री हो गया है, गाड़ी भी स्टार्ट हो गई है। तो इस तरह के प्रॉब्लम्स गाड़ी में आते रहती हैं। तो इस तरह के प्रॉब्लम्स अगर आए तो घबराएं नहीं, आप अच्छी तरह से इसको डायग्नोसिस करें और इस तरह से कंप्लीट करें गाड़ी को। और देखिए आपके सामने गाड़ी स्टार्ट हो गया है। और किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा जो यूट्यूब चैनल है, हमारा जो वर्कशॉप है श्री लक्ष्मी बाइक्स एंड मोटर वर्कशॉप, यहाँ पर आइए और जो भी प्रॉब्लम होगा उसका शिकायत या समाधान हम करके देंगे। और आइए, बस यही दिखाना था आपको। और यही आपके सामने गाड़ी स्टार्ट हो गई और बस फिटिंग करेंगे और गाड़ी कस्टमर को हैंड ओवर कर देंगे। जी भाई साहब, दोस्तों जैसे कि देखा हमने इंजन वर्क हो या किसी भी तरह का सर्विसिंग हो, हर तरह का समाधान आपके टू व्हीलर के लिए मिलेगा। कोई सा भी टू व्हीलर हो, कोई सा भी ब्रांड हो, हीरो का हो, होंडा का हो, टीवीएस हो, सुजुकी हो, किसी भी तरह का ब्रांड, हम लोग सारे ब्रांड के टू व्हीलर पे काम करते हैं।
और ऑनेस्ट काम करते हैं, जेन्युइन काम करते हैं। जहाँ कुछ प्रॉब्लम होगा क्लियर कट आप लोग से बताया जाएगा, बता के ये नहीं कि हम लोग बाईपास करके कुछ भी मतलब जैसे तैसे करके काम करके दे दें। तो किसी भी तरह का हो, सर्विसिंग के लिए हो या रिपेयर वर्क के लिए हो, आप कांटेक्ट कर सकते हैं श्री लक्ष्मी बाइक्स स्कूटर्स वर्कशॉप, जो कि आपके रांची शहर हिनी में है। इनका हिनी का पिन कोड 834002 है। और आप अपने गूगल के मार्फत से भी आप हमें फाइंड आउट कर सकते हैं। गूगल में सर्च मारिएगा श्री लक्ष्मी बाइक्स स्कूटर्स वर्कशॉप, आपको पूरा डायरेक्शन के साथ मिल जाएगा।